हाँ जी दोस्तों, है Yamaha RX100। इनू आप खोलते हैं, सारे खोल के इनू आप ना दीवार तो तैयार करांगे। सारे पटते हैं, इनू पट के ते सारे दी आप दोबारे वीडियो बनावांगे। लाइट वायरिंग वगैरह सारा कुछ सौकर सले सारा नट बोल्ट कर देना अपने अलग। तो फीटिंग सूँ दिखाने दी कैसी होगी, तो आवाज़ बूज फिर बाद च सुनावांगे स्टार्ट करके भी कैसी है। हुणे खड़ा है अपने लवे, खड़ा घट्टो घट्ट ये बहुत टाइम का हो गए, हुणे 2.5-3 साल का गेड़ हो गया खड़े नूं, खड़ा ही खत्म हो गया। तो यह पहले भी तैयार होया होया किसी वीर का किया होया, तो हुण आपां करदे हां इसनूं तैयार दीवार तो। ठीक है जी, तो आपां खोलना करदे हां शुरू। तो आओ फिर मिलते हैं अगे, करिए याद वाहिगुरू नूं। लो जी,